फिर आपको राम राम, सत श्री अकाल और आदाब। अब हम दोबारा जा रहे हैं दिल्ली की ओर, तो बीच में पड़ रहा है पम्बन ब्रिज। तो मैंने सोचा एक बार आपको पम्बन ब्रिज भी मैं दिखा ही दूँ, फिर बोलोगे यार ये भी रह गया, क्योंकि पिछली बार में शायद अच्छे से ले नहीं पाया था वीडियो। तो देख लो पम्बन ब्रिज हमारा शुरू हो गया। वैसे क्या आप देख रहे हो, ये देखो पहले स्पेस कितना है, क्या नहीं है।